टोयोटा की गाड़ी है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाए, जैसा कि लाइट वगैरह आ रही हैं, हम लोग यहाँ पे सल्फ़ लगा रहे हैं और हमारी गाड़ी यहाँ पे स्टार्ट नहीं हो रही, तो आप लोगों ने क्या करना है, ओके, यहाँ से स्विच को हम लोग ऑन कर देंगे और यहाँ पे हम लोग आएंगे और अपनी गाड़ी का ये कवर यहाँ पे निकालेंगे, स्विच बॉक्स का ये कवर निकालेंगे। इसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने इस कवर में देखना है ST, ये आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे ये स्टार्टर की रिले है, यहाँ पे हमारी बन रही है ये वाली, ये रिले हमारी स्टार्टर की बन रही है। हम लोगों ने क्या करना है, इस रिले को बाहर निकालना है, इसको निकाल के दिखाता हूँ। ये रिले हम लोगों ने बाहर निकाल ली है, ये वाली रिले बन रही है। आप लोगों ने क्या करना है, एक वायर का पीस लेना है, ओके, वायर का पीस लेना है, यहाँ पे लगाना है। ये आप लोग देख सकते हो हम लोगों ने कहाँ पे वायर लगाई है रिले की, ये ऊपर वाली पिन में, और ये बैटरी का जो सा ये जमा वाली साइड होती है प्लस वाली, इसके साथ हम लोगों ने यहाँ पे टच करनी है। हमारी गाड़ी यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। ये इसका इजी सॉल्यूशन है।